everyone, how are you? I hope you all are fine. Dear students, today in this video I am going to teach you your previous chapter and the name of the chapter Good Manners. It's your revision chapter, students, and it's your SST chapter. And it's a very interesting chapter, so listen it very carefully and watch the video. So let's start. First of all, students, I will tell you the meaning of good manners. The meaning of good manners, achhi aadatein. Meaning of good manners, achhi aadatein. So students, I have taken some slides of good manners for you. Look, you can see. So student, let's start. Look, you can see. Excuse me, please, you're welcome, thank you, I'm sorry. It's all our good manners. So when we meet someone, जब कभी भी हम किसी से मिलते हैं तो हम उसे क्या विश करते हैं? We always say hello. When we meet someone, then we say hello. And when we get something from someone, जब हमें किसी से कोई चीज़ प्राप्त होती है, when we get something from someone, जब हमें कोई चीज़ देता है या हमें किसी से कोई चीज़ मिलती है तो हम उसे बोलते हैं थैंक यू, धन्यवाद. When we get something from someone, तो we say थैंक यू, धन्यवाद. If we want favor from others, और अगर हमें किसी से फेवर चाहिए तो हम क्या बोलते हैं? Always please. If we want favor from others, अगर हमें किसी से कोई फेवर चाहिए होता है, अदर पर्सन से फेवर चाहिए होता है, तो we always say please, कृपया, please, it's a request, okay? Now, if you hurt somebody, तो then say, we say I'm sorry, या sorry. If you hurt somebody, अगर हम किसी को hurt करते हैं, किसी other person को हम hurt करते हैं, then we say I'm sorry. Before going to bed at night, we say good night. Okay, before going to bed at night, we say good night. Okay, so it's all our good manners. So let's start. First of all, I will tell you to stay healthy and clean, we should have good habits. हमें अपने आप को हेल्दी रखने के लिए, क्लीन रखने के लिए, we should have good habits. Okay, हमें अपनी बॉडी को, अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, क्लीन रखने के लिए, we should have good habits. हमारे पास अच्छी आदतें होनी चाहिए. It's a good manners. ये क्या होता है? अच्छी आदतें होती हैं. So, look, first good manners, getting up early in the morning. We should get up early in the morning. हमें हमेशा जल्दी उठना चाहिए. Always. Now, second point, taking bath daily. Students, it's a good manner. We should take a bath every day. We should take a bath every day. A bath help us to keep our skin clean. Bath क्या होता है? बात करने से, नहाने से हमारी जो बॉडी होती है, हमारी जो स्किन होती है, क्लीन रहती है. Brush your teeth twice daily. So student, we should brush our teeth twice daily. हमें हमेशा two time आपका ब्रश करना चाहिए. Take three meals in a day. Now first, breakfast in morning time, then lunch in your afternoon, and then dinner at night. Okay, so we should take three meals in a day. हम एक दिन में three times के जो meals
टेक करते हैं, तो वी शुड टेक 3 meals इन अ डे. नाउ ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर, एंड वी शुड ऑलवेज ईट हेल्दी फूड. वी शुड ईट ऑलवेज हेल्दी फूड एंड बैलेंस्ड डाइट ऑल्सो. ओके, नाउ फोर्थ, ईट योर मील्स ऑन टाइम. ईट योर मील्स ऑन टाइम. आप जो भी फूड मटेरियल टेक करते हैं, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, ऑलवेज टाइम पे ईट करना चाहिए. यू शुड टेक योर मील्स ऑन टाइम. एक्सरसाइज रेगुलरली. एक्सरसाइज रेगुलरली मीन्स जो एक्सरसाइज आप करते हैं, जो व्यायाम करते हैं, रेगुलरली रूटीन में करना चाहिए, रोज करना चाहिए. बिकॉज एक्सरसाइज इज एन इम्पॉर्टेंट वे टू कीप अवर बॉडी हेल्दी. एक्सरसाइज हमारी बॉडी को हेल्दी रखता है, स्वस्थ रखता है. सो इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट. सम गुड एक्सरसाइज आर वॉकिंग, रनिंग, जंपिंग, साइकिलिंग, स्कीपिंग, प्लेइंग, स्विमिंग. इट्स ऑल आर गुड एक्सरसाइज. वेयरिंग क्लीन क्लोथ्स. ऑलवेज वेयरिंग क्लीन क्लोथ्स. सो स्टूडेंट, वी शुड ऑलवेज नीट एंड क्लीन क्लोथ्स. इट्स अ गुड मैनर. गो टू स्कूल ऑन टाइम. तो स्टूडेंट, यू शुड गो टू स्कूल ऑन टाइम. प्रॉपर टाइम पे आपको स्कूल जाना चाहिए. प्ले टुगेदर. ऑलवेज वी शुड प्ले टुगेदर. हमें अपने फ्रेंड सर्कल के साथ एक साथ खेलना चाहिए. कॉम्ब योर हेयर वेल. वी शुड वॉश एंड कॉम अवर हेयर वेल. हमें हमेशा अपने बालों को प्रॉपर हेयर वॉश एंड प्रॉपर कॉम करना चाहिए. वी शुड वॉश एंड कॉम अवर हेयर वेल. केयर द सिक. ऑलवेज केयर द सिक. जो व्यक्ति बीमार होते हैं, जो पर्सन्स बीमार होते हैं, तो वी शुड टेक केयर ऑफ द सिक पर्सन. जो व्यक्ति बीमार होता है तो हमें उनकी प्रॉपर केयर करनी चाहिए. रिस्पेक्ट योर टीचर्स. ऑलवेज यू शुड रिस्पेक्ट योर एल्डर्स, योर टीचर्स, योर पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, ऑल योर एल्डर्स. ओके, तो इट्स अ वेरी गुड मैनर्स. एंड गो टू बेड अर्ली नाइट. ओके, ऑलवेज गो टू बेड अर्ली. तो स्टूडेंट, इट्स अ गुड मैनर. आई विल टेल यू सम गुड गुड मैनर्स ऑल. लाइक वी शुड कीप अवर नोज क्लीन. वी शुड कीप अवर नोज क्लीन. हमें हमेशा अपनी नोज क्लीन रखनी चाहिए. एंड वी शुड कीप अवर आइज ऑल्सो क्लीन. वी शुड कीप अवर आइज ऑल्सो क्लीन. हमें हमेशा अपनी आइज क्लीन रखनी चाहिए. एंड वी शुड वॉश अवर हैंड्स बिफोर सोप आफ्टर कमिंग फ्रॉम टॉयलेट. वी शुड वॉश अवर हैंड्स बिफोर कमिंग फ्रॉम टॉयलेट. हमें हमेशा अपने हाथों को सोप यानी साबुन से धोना चाहिए जब आप कभी टॉयलेट से बाहर आते हैं. एंड वी शुड ऑल्सो वॉश अवर हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर ईटिंग एनीथिंग. खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद अपने हाथों को हमेशा प्रॉपर वॉश करना चाहिए. एंड वन मोर थिंग, वी शुड कट अवर नेल्स रेगुलरली. वी शुड कट अवर नेल्स रेगुलरली. हमें हमेशा अपने नेल्स को प्रॉपर कट करना चाहिए. एंड वी शुड कीप अवर थिंग्स क्लीन एंड इन प्रॉपर प्लेस. एंड वी शुड कीप अवर थिंग्स क्लीन एंड इन प्रॉपर प्लेस. हमें अपनी थिंग्स को क्लीन रखना चाहिए एंड इन प्रॉपर प्लेस यानी प्रॉपर प्लेस में रखना चाहिए. सो स्टूडेंट्स, इट्स ऑल आर गुड मैनर्स. एंड सो लर्न इट एट होम. यूटिलाइज योर टाइम. नाउ स्टे सेफ, स्टे होम, टेक केयर. बाय बाय.